नमस्ते शिवांग यार, मैं अंकित कुमार आप सभी का पटेल मोबाइल बोड़ा में स्वागत करता हूँ। ये भाई आज वीवो का V60 लिए जो कि 36,000 का है। तो कैसा लगा आपको ये मोबाइल? बहुत अच्छा लगा। और इन्होंने आपने मेरे सभी चैनल को फॉलो किया है, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, तो इसके लिए हम आपको देते हैं कि तो आपको कितने टाइम में 5 मिनट में फाइनेंस हो गया आसानी से। और आपको मेरा व्यवहार कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा आपको जी। और आप मेरे दोस्तों से क्या कहना चाहिएगा? क्या कहेंगे कि तो हमारा जल्द काम हो गया, टाइम वेस्ट नहीं हुआ। सामान वगैरह भी लेना हो तो आपको मोबाइल वगैरह फोन लेना हो तो आप भी आइएगा इनका दुकान पे। सामान के बहुत अच्छे हैं। चलिए थैंक यू, हम करते हैं इसको अनबॉक्सिंग।